ये बना हो रहा है लेकिन इतना नहीं। मैं तो ये यूट्यूब में डाली तो आपके शायद मैं ऐड नहीं कर रही लेकिन ये मारिया मारी कहाँ है वो कहाँ है आवाज मत करते साउंड ये लिखो अरे guys it's literally like raining thundering right गेट now में बिजी हो उसको अरे मारिया जो है ना वो वो आगे लोडी इतनी बड़ी सी थी दीवार को मत oh my god इतना डर लगता है इतना डर लगता है मुझे डर की क्या अभी चमकेगी लाइट वो कोने में रखना ऐसे लाइट ये बीच में दे देगी अरे ऐसे यहाँ पे इनको ये नहीं आना चाहिए oh wow this is like really scary ना ना इतना डर लगता है मुझे यहाँ नहीं आया यहाँ पे लाइट ऊपर है पीछे पीछे अरे मुझे मरवाना चाहते हैं तुमको ये लो oh wow it's like legit thundering right now it's like full on thunder I'm scared of thunder come on another big thunder come on now इस तरफ से बारिश ही नहीं हो रहा यहाँ पर यहाँ नजर आ रही है बारिश यहाँ पर नजर आ रही है यहाँ पर नजर आ रही थोड़ा है क्लोज करो उसको वो लेके जाओ मैट के ऊपर मैं जूता भी नहीं लाया ये तो ये पड़ा है यहाँ पर तो बिल्कुल बैड क्वालिटी है जिससे अच्छी तरह से नजर नहीं आता यहाँ पर नहीं उसको फोकस करो ना वो क्या है फोकस why that's thundering you know उनको नजर नहीं आ रहा थोड़ा कम करो ज़्यादा भी नहीं करना एकदम से ऊपर ले लो नहीं मुझे दिखाना है बारिश हो रही है वो देखो तो सामने लाइट पे देखो नजर आ रही है लाइट भी जैसे नजर आ रही है इधर मैं इधर कर रहा हूँ उधर देखो वो सामने लाइट के ऊपर देखो उधर देखो उधर जैसे कुछ ड्रॉपलिंग नजर आ रही है ना उधर अरे मुझे बनाना है क्या मैं तो अंदर डालूंगी क्योंकि वो फोन है ना मेरे ना तो मैं नहीं कर सकती अभी बारिश हो रही है बारिश हो रही है yes बूंदाबांदी ना I can't look at this wow okay I'm gonna stop recording now no